फैसिलिटीज़ है इसमें। और बॉयज़ अभी हम लोग निकले हैं बैंक से पैसे निकलवा के, पैसे भाई फाइनली हम लोग पहुंच गए शोरूम पे। और खुशखबरी की बात ये है कि आपके भाई ने लैंड क्रूजर V8 ले ली है। लैंड क्रूजर V8 भाई तैयार हो मेरी लैंड क्रूजर V8 देखने के लिए? ये देखो, ये हमारा सरप्राइज भाई। कैसा लगा मेरा मजाक? तो ये चेक करो, ये खरीदा है हमने। ये कैसी है हमारी V8? Black midnight. साथ अभी हम लोग रवाना हो चुके हैं लाहौर के लिए, इस गाड़ी को एक तरह से टेस्ट करने के लिए। चुके सईदाबाद और हम लोग ये इस होटल पे रुके हैं खाना खाने के लिए। अभी खाना वाना खा लें, फिर आगे का सफ़र हम लोग कंटिन्यू करते हैं। Few moments later. डायरेक्ट बाबू, तेरा तो गेम बजाना पड़े। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और अभी हम लोग पहुंच चुके हैं पंजाब और आगे का मेरा प्रोग्राम कैंसिल है, आगे मैं नहीं जा रहा हूं। और यहीं पे जो है हम लोग अपनी गाड़ी को अलविदा कहते हैं और ये गाड़ी जाएगी आगे और हम लोग यहीं पे रुकेंगे।